हाय फ्रेंड, कैसे हो? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मेरे चैनल में आने पर खुशामदीद। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह काइनमास्टर पर वीडियो की ओरिजिनल साउंड है इसको आप म्यूट या स्टॉप कर सकते हैं या आप कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो सबसे पहले काइनमास्टर को ओपन करना है। काइनमास्टर को ओपन करने के बाद आपने वो वीडियो सेलेक्ट करना है। सबसे पहले आपने वीडियो का बैकग्राउंड सेलेक्ट करना है, इसके बाद वीडियो सेलेक्ट करना है। ये वीडियो जूम हो रहा है, इसको आप किस तरह ये जूम ख़त्म करना है तो क्रॉप पर क्लिक करके आपने इज इक्वल टू पर क्लिक करना है और ओके करना है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं ये अब जूम नहीं हो रहा है। अब दोस्तों, आपने यहाँ से एक वीडियो को सेलेक्ट करना है। वीडियो को सेलेक्ट करने के बाद इस पर तो साउंड ऑफ है, लेकिन आप जो वीडियो सेलेक्ट करेंगे इस पर साउंड ऑन होगा। तो इसकी साउंड को आप किस तरह ख़त्म करोगे? तो इस वीडियो ऊपर सेलेक्ट करके आपने ये जो स्पीकर का निशान है इस पर सेलेक्ट करना है और कंप्रेसर के साथ जो बटन है इसको ऑन करना है। अब यहाँ से आपने 100% से 0% करना है। तो दोस्तों, इसके बाद आपका जो वीडियो है उसका ओरिजिनल जो अपना साउंड है वो ख़त्म हो जाएगा। और इसी तरह आप किसी भी वीडियो का ओरिजिनल साउंड ख़त्म कर सकते हो। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ भी लाइक और कमेंट करना ना भूलें। तो दोस्तों, सलामत रहो, खुश रहो, दुआओं में याद रखना। खुदा हाफिज़।